दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप? मैं हूं आपका अपना डॉक्टर अभिषेक सोलंकी, होम्योपैथी कंसल्टेंट। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं, उम्र है 40 और एहसास बुढ़ापे वाला। दोस्तों मैं बात कर रहा हूं, क्या आप उठते-बैठते हैं तो आपकी हड्डियां से चट-चट की आवाज़ आती है? क्या आपको चलने में दिक्कत होती है? बढ़ती उम्र के साथ-साथ क्या आपकी कार्टिलेज जो है वो घिसती जा रही है, ख़त्म होती जा रही है, आपकी हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है। दोस्तों आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब आप पूरी तरीके से ठीक हो जाएँगे। आपको करना क्या है कि आपको किसी भी होम्योपैथिक स्टोर पर जाना है और वहाँ से 4 दवाएँ आपको लेके आनी हैं, जिसमें पहली दवा है रस्टॉक्स 6 और दूसरी दवा है अर्निका मोंटाना 6, तीसरी दवा है लीडमपाल 6 और चौथी दवा है ब्रायनिया अल्ब 6। दोस्तों ये चारों दवाएं आपको किसी भी होम्योपैथिक स्टोर से लेके आनी है और साथ में 100 ml का ड्रॉपर बिल्कुल लेना मत भूलिएगा। दोस्तों बराबर बराबर मात्रा में चारों दवाओं को इसमें मिला लेना है और मिलाने के बाद इस तरीके से सेक कर लेना है और 2 ड्रॉप सुबह, 2 ड्रॉप दोपहर में और 2 ड्रॉप रात को। ऐसा लगभग आप 3 महीने तक लेंगे। दोस्तों 3 महीने तक 3 महीने लेने के बाद फिर आप क्या करेंगे कि इस पोटेंसी को 30 पोटेंसी में लाइएगा। 30 पोटेंसी में लाने के बाद फिर नेक्स्ट अगले 3 महीने तक लगातार आप चलने दीजिएगा। दोस्तों ये आप कहें कि मुझे कल से ही आराम लगना शुरू हो जाए, दोस्तों ऐसा तो नहीं है, लेकिन आप इस दवा को लेते रहेंगे तो आपका जो कार्टिलेज पूरी तरीके से ख़त्म होने लग गया है, आपके जो जॉइंट्स हैं वो घिसने लग गए हैं। दोस्तों चाहे वो आपके घुटने के जॉइंट्स हो, चाहे वो आपके कंधे के जॉइंट्स हो, चाहे वो आपके कूल्हे के जॉइंट्स हो, दोस्तों कहीं के भी जॉइंट्स हो, अगर आपका कार्टिलेज कम होने लग गया है तो आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये ऑस्टियोआर्थराइटिस और ऑस्टियोपोरोसिस की बहुत रामबाण ट्रीटमेंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों ये जो ट्रीटमेंट है, ये मैं आपको वो ट्रीटमेंट दे रहा हूँ जो मैं अपने पेशेंटों को अपने क्लिनिक पर देता हूँ। दोस्तों ये 4 दवाएं तो लानी है, उसके साथ साथ आपको एक एसबीएल की होम्योकेल टैबलेट। दोस्तों ये टैबलेट आपको 2 टैबलेट सुबह, 2 टैबलेट दोपहर में और 2 टैबलेट रात को। दोस्तों दोनों दवाओं में आपको 5-5 मिनट का अंतर रखना है। दोस्तों मैं किसी भी कंपनी की दवा रिकमेंडेशन नहीं करता हूं। आज मैंने आपको ये एसबीएल कंपनी की दवा इसलिए रिकमेंड की है क्योंकि इसको मैं अपने पेशेंट को दे रहा हूं और इससे मेरे पेशेंटों को बहुत सारा आराम है। दोस्तों आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अब आप बहुत जल्दी से फिट हो जाएंगे। थैंक यू सो मच।